শীতকালীন অধিবেশন শেষ করে এই মুহূর্তে দুর্গাপুরের অন্ডাল বিমানবন্দরে নেমেছেন বর্ধমান দুর্গাপুর লোকসভা কেন্দ্রের সাংসদ কীর্তি আজাদ আর আমরা এই মুহূর্তে তার মুখোমুখি কেমন অধিবেশন আপনার রইলো সব মিলিয়ে কি বলবেন খুব ভালো হলো তিন চার বিশেষ রূপ সে বিষয় থা সিধা দুর্গাপুর জোড়া হওয়া একটু আন্তরাষ্ট্রীয় স্তরকে বাননা চাই और उसके लिए कारण दिया था कि यहाँ अनेकों बड़े बड़े उद्योग हैं जो हैं और पी एस यूज है उस विषय को लिया था फिर हमारा फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया बंद है जो बहुत महत्वपूर्ण है हल्दिया है तो वो दोनों को शुरू कराने की बात हुई थी ये दो विषय थी और एक विषय था डी ए पी दमोनिया फॉस्फेट मालूम है कि वर्धमान चावल के लिए विश्वविख्यात है खास करके गोविंद भोग जो है तो वो है आलू है राबी फसल में उसकी जरूरत पड़ती है लेकिन डी की बहुत कमी थी उस विषय को उठाया मंत्री से पूछा केंद्र सरकार के पास कोई जवाब है नहीं तो हमने अपनी ओर से जो क्षेत्र का मामला था उसको सामने रखा था आगे भी समय आता रहेगा रखते रहेंगे सांसद पे खूब खुशी दुर्गापुर वासी खूब आप्लुत हाँ बर्धमान दुर्गपुर चिंता करकम मात्रा इने दी তার সঙ্গে একটা জিনিস এবারে আপনি তুলেছেন সেটা হচ্ছে সাংবাদিকদের যে ট্রেনের টিকিটের ছাড় যেটি কেন্দ্রীয় সরকার বন্ধ করে দিয়েছিল তো যেটা মমতা ব্যানার্জি যখন ছিলেন রেল মিনিস্টার তখন সেটা চালু হয়েছিল সেই বিষয়টা কিন্তু এবারে আমি আমারে পত্রকার में उनको उतनी आवश्यकता চ্যানেল पड़ती लेकिन हमारे जो पत्रकार পড়তি লেকিন আমারে পত্রকার पर ডিস্ট্রিক্ট লেভেল ব্লক লেভেল পর जिनको की आवश्यकता है जिनकी आमदनी उतनी नहीं है ऐसे लोगों के लिए जो ममता बंदोपाध्याय जब रेल मंत्री थी उन्होंने शुरू किया था तो हम यही चाहते थे कि पुनः वह आ, पास कंसेशन पास ट्रैवल के लिए फैमिली के साथ जो मिलता था वो हो तो उस विषय को भी उठाया है तो मंत्री तो गोलमोल घुमा के देते हैं बोलते हैं कि हम पूरे सबको चौवन हजार करोड़ का सबको हमने कंसेशन दिया है वो इस बात को नहीं समझते हैं कि ये कंसेशन शुरू से मिलता रहा है कोई वो आकर के उनके पिताजी ने दे दिया है ऐसा नहीं है या नरेंद्र मोदी जी उनके जो बाबा हैं उन्होंने दे दिया ऐसा नहीं है यह पहले से मिलता रहा है उसमें विशेष रूप से महिलाओं के लिए आ, अपने जो सीनियर सिटीजन हैं पत्रकार हैं जो लोग हैंडीकैप हैं इन सब लोगों के लिए अलग से मिला करता था जो नरेंद्र मोदी सरकार ने बंद कर दिया है जो अमानवीय है इस विषय को हमने उठाया था आशा करते हैं कि कुछ दिमाग इन लोगों को आएगा नहीं तो वैसे ही दो करोड़ नौकरी हर साल का चला जाएगा सब मिलिए संसदीय पार्ट चुकी है दिल्ली थे दुर्गापुर एयरपोर्ट की परिकल्पना अब बहुत सब कार्यक्रम है लोगों के बीच में जाना है जो सांसद ऐच्छिक कोर्स का कार्य अलग अलग संगठन के माध्यम से एमएलए के माध्यम से मिला था उन सबों का शिलान्यास है कहीं उद्घाटन है इन्हीं सब में लगेंगे लोगों के बीच जाएंगे आज के तो सब, तो बड़ा सब लोग आए हैं हाँ बहुत सब जितने भी हैं अपने तो बहुत अच्छा हमारे सभापति नरेंद्र नाथ चक्रवर्ती जी आज अस्पताल में थे तो जैसे ही अफसर मिलेगा उनसे भी जाकर मिलेंगे और उनके स्वास्थ्य की कामना करेंगे शरीर अच्छा रहे उनका तभी तो कैप्टनसी करेंगे हमारे जिला की আপনার সাথে আমরাও আছি আগেরবার আপনার সংসদীয় খবর নিতে দিল্লিতে চলে গেছিলাম এবারে যেতে পারিনি তাই চলে এসেছি একদম মানে আপনার মানে রিসিভ করার জন্য এয়ারপোর্টে থ্যাংক ইউ এইভাবে চালিয়ে যান আপনার কর্মকাণ্ড আর যেভাবে যেটা বললেন আর কি সংসদ সাংসদ যে আগামী দিনেও তার কিন্তু এই বর্ধমান দুর্গাপুরকে নিয়ে যে সমস্ত দাবি সেই দাবি দেওয়ার তিনি সোচ্চার থাকবেন দুর্গাপুর থেকে Koshit Borua report the e paper digital. DSMS, a premier management college in Durgapur. Admission open for hotel management, hospital management, tourism management, BBA, BCA, and nursing. Excellent training and placement assistance. Join now. DSMS, gateway to success.